बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास ये सप्लाई रिपेयर के लिए आई हुई है और रिसीवर जो था ये डेड था। मैं आपको जो है ना ये ग्रिप लगा के भी दिखाता हूँ और यहाँ से भी ये ऑन पड़ी हुई है, आप देख लें। तो इसको ये देखें, मैंने ग्रिप लगा दी तो ये जो है बिल्कुल डेड है। आप देखें, ये F12 वाला है तो ये बिल्कुल डेड है। और इसका जो है ये ग्रिप निकालते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन कौन से कंपोनेंट जो है वो जले हुए हैं और प्लग निकाल लेते हैं। और पहले तो ये वाली रजिस्टर नहीं ब्लास्ट है, उसके बाद जो है एसी को चेक करेंगे कि आया एसी ठीक है या नहीं है। तो उसके बाद देखेंगे कि रिपेयर होने के काबिल भी है या नहीं, क्योंकि ये बिजली जब ज़्यादा होती है तब ये ब्लास्टिंग होती है इसमें। तो यहाँ से इसको चेक करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ अभी हूँ कि ये ठीक है या नहीं। तो जहाँ तक मुझे शक है ये बिल्कुल ठीक है आगे का सिस्टम। और ये एक रजिस्टर जली हुई है और दूसरा इसका जो है ये VDR समझ लें। तो ये VDR चला हुआ है और देखेंगे कि ये रजिस्टर भी ब्लास्ट है या नहीं। तो देखते हैं कि ये वाला रजिस्टर ये ठीक है। आप यहाँ पे जो है ना जंप भी कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ रजिस्टर ना हो तो आप जंपर भी लगा सकते हैं, या 0.47 की या 22 की या 33 की कोई भी यहाँ पे पॉइंट में रजिस्टर लगा सकते हैं। अगर ये आपके पास DVR नहीं है तो आप इसको निकाल कर फेंक दें तो कोई मसला नहीं है। अगर लगा दें तो प्रोटेक्शन होती है कि बिजली ज़्यादा आए तो ये जो है आगे से शॉर्ट होती है और शॉर्ट होने के बाद जो है फ्यूज़ उड़ा देती है या ये रजिस्टर को जला देती है, तो आगे नुकसान कम होता है। और मैं एक आपको बात बताऊं कि मेरे पास जो एक सप्लाई आई थी ना, उसमें मसला ये था कि जब मैं ये 12 वोल्ट वाली डायोड लगाता था या रेक्टिफायर समझ लें, तो मेरी सप्लाई बंद हो जाती थी। कम अज़ कम मैं 2 घंटे उस पर खपाऊँ, 2 घंटे खपाऊँ। ऐसे जब ये निकाल लेता तो सप्लाई ऑन हो जाती, 5 वोल्ट भी ऑन हो जाते, ये 18 वोल्ट भी ऑन हो जाते। जब ये लगाता, मैंने न्यू सप्लाइयाँ मेरे पास पड़ी हैं तो उनसे भी मैंने निकाल कर ये लगाया कि ये ख़राब होगा, तो फिर भी नहीं चला। तो मैं बता रहा था कि आप वो कस्टमर आ गया था तो उसके तो जब ये लगाता था ना 12 वोल्ट वाली या 15 समझ लें, तो ये जो है सप्लाई डेड हो जाती थी। 2-3 घंटे खपने के बाद जो है मैंने न्यू सप्लाइयों से ये जो है ना रेक्टिफायर निकाल के लगाया, फिर भी हुए। और अगर मैं कंटिन्यूटी चेक करता था तो आप देख लेंगे कंटिन्यूटी ये कैसे आती है। तो ये तो हो गई सीधी, ये उल्टी में बिल्कुल गायब। इतनी वो बिल्कुल सेम यही थी, मैंने न्यू से मैच की, हर कुछ किया, मगर फिर भी जो है ना जब यही रेक्टिफायर लगाता तो सप्लाई डेड। तो मैं परेशान हो गया और उसको जो है ना सिर्फ 18 वोल्ट पे चला के देने पे मजबूर हुआ। और फिर जो है तो कस्टमर भी मेरे साथ बैठा हुआ था और वो कहने लगा कि ये सर जी बन रही है या नहीं। तो मैंने उसका कि यार ये मैं आपको बना कर दूंगा, ऐसी तो कोई बात नहीं है कि नहीं बना के दूंगा, मगर आप कुछ देर के लिए जो है खामोश हो जाएं। तो जब मैंने उस पर वर्क किया और तो कुछ नहीं, अगर कोई चीज़ शॉर्ट होती तो मैं जो है उसको शॉर्ट ही कहता कि ये शॉर्ट है। तो शॉर्ट तो थी, कुछ भी नहीं था शॉर्ट। जो चेक करता था वही ओके, जो चेक करता था वही ओके। उसके बाद जो है मैंने जैसे ही
ये वाली रजिस्टर निकाली तो वो जो है रजिस्टर भी दिखाता हूँ मैं, ज़रा काम वर्क भी कर रहा हूँ और आपको बता भी रहा हूँ। तो जब मैंने वो वाली रजिस्टर निकाली तो मेरा मसला जो है वो हल हो गया और सप्लाई ओके हो गई। और तो वो कौन सी थी मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, क्योंकि ऐसे तो आपको नज़र नहीं आएगी। ये वाली रजिस्टर जब इसको सप्लाई आती थी तो ये शॉर्ट हो जाती थी, जब सप्लाई निकालते थे तो उतनी देर में ये ठंडी, क्योंकि ये एसएमडी में है तो ब्रिक ना, ये उतनी देर में जो ठंडी होकर बिल्कुल पूरी वैल्यू पे आ जाती थी। तो जब मैंने इसको हटा दिया ना तो मेरी सप्लाई ओके हो गई। फिर मैंने क्या चेक किया, उसको यहाँ पे रखा, आप रजिस्टर तो देख लिया अभी और आपको बताता हूँ। मैंने उसको यहाँ पे रखा इस रजिस्टर को, और दोनों तरफ से ना जो है ना मैंने सप्लाई से उसको करंट दे दिया। जब करंट दिया तो कम अज़ कम 2-4 सेकंड के बाद जो है वो मेरी सप्लाई जो है एम्पेयरों पे चली गई, और मैंने जो है वो सप्लाई हटाकर फिर चेक कर वो उतनी देर में ठंडी भी हो गई, तो फिर जो है वो अपनी वैल्यू पे आ गई। तो ऐसे ऐसे मसले भी आते रहते हैं कि ये वाली रजिस्टर जो है ना कभी कभार शार्ट हो जाती हैं, तो इनका भी ख्याल रखा करें, इनको निकाल के भी चेक किया करें, क्योंकि सप्लाई बनती नहीं है। ये तीनों रजिस्टर तो आपने जो है ना इन चीज़ों का बिल्कुल ख्याल रखना है। और ये जो है रजिस्टर आपने ये यहाँ पे लोड के लिए उन्होंने लगाई हुई है, और ये जो है कभी कभार ये होता है कि ये शॉर्ट हो जाती है। ये तो 51 ओम की बन गई ना, तो ये जो है ये शॉर्ट हो जाता है तो ये डायरेक्ट हो जाती है। और ये जो है 511 ये ख़राब हो जाएं तो ऐसा मसला आ जाता है इनमें। और आपने करना क्या है इनको, कि आपने इनको जो है निकाल के भी चेक करना है कि आया यहाँ पे तो कोई मसला नहीं है इन रजिस्टर में। एक ये हो गई, एक ये और ये, तो इनमें मसला पड़ सकता है, तो ये भी आप चेंज करके देखें। और कभी कभार क्या होता है कि आप जो है ना इस सप्लाई को रिपेयर करते हैं, ऐसी ये बबलिंग पे होता है, यानी कि वोल्टेज जो वीसीसी वाले होते हैं ना वो अप डाउन कर रहा होता है, तो ये एसी आप तब्दील करते हैं फिर भी वही मसला। तो एक तो होता है ना कि एसी ख़राब हो जाए तब भी ये बबलिंग करती है, यानी कि 10, 11, 12, 14 ऐसे करती रहती है। तो आपने जो है ना एक बात का ध्यान रखना, ये वाला पीएफ नहीं है, ये वाला पीएफ, ठीक है। मैं जूम करके दिखाता हूँ, ऐसे आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। तो ये वाला पीएफ जो है ना ये आप निकाल दें, अगर बबलिंग रुक जाए तो ठीक है लगा दें, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास कोई नया 104 का पीएफ पड़ा है तो यहाँ पे लगा दें 104 का, तो फिर भी, क्योंकि ये जो है ना कभी कभार शार्ट होता रहता है, ऐसे झटके उसको देता रहता है, कभी शार्ट कभी ओपन हो जाता है, कभी शार्ट हो जाता है, तो ये बबलिंग कराता रहता है, तो आपने इसको भी हटा देना है, ठीक है। और अभी जो है इस सप्लाई को चेक करते हैं, और मैं आपको इसकी वोल्टेज डिटेल भी दूंगा कि इसमें कितने वोल्ट कहाँ पे आते हैं, और ये TL431 का क्या काम है, और दूसरा PC का क्या काम है, और रजिस्टर जो है वो कितने वैल्यू की लगी हुई है, तो सब कुछ मैं आपको दिखाता हूँ। मैं इसका ये लगा दिया और देखते हैं कि हमारी सप्लाई ऑन हुई या नहीं। तो करंट तो आ गया, अभी देखते हैं कि, तो माशाल्लाह ये देखें वोल्टेज हमारे बिल्कुल पूरे हो गए, 4 कुछ तो ठीक है, कुछ बात नहीं, 4.5 तो ठीक हैं। और यहाँ पे कितने हैं, 13 वोल्ट ओके, और ये 18 वोल्ट भी ओके, और ये हो गया इसका न्यूट्रल, और ये हो गया इसका फेज। और यहाँ पे वोल्टेज कितने हैं, 13 स्टिल वोल्टेज हैं, ठीक है, ये 13 हो गए। और यहाँ पे जो है ये तो DC बिजली दिखाएगा,
और यहाँ पे कुछ वोल्ट बढ़े हुए आपको नज़र आएंगे। यहाँ पे कितने हैं, 267 और यहाँ पे बढ़े हुए हैं तो 280। तो इसको जो है ना, इसको स्नैपर सप्लाई कहते हैं। यहाँ पे जो है ना स्नैपर सप्लाई कहते हैं कि ये इसको फायर करती है, और जब ये आप स्विच निकालते हैं तो इसको जल्दी से जो है ना ये न्यूट्रल भी कर देती है, और इसका झटका जो है ना इस एसी को ऑन कर देता है। और अक्सर आपने देखा होगा टीवी में भी ऐसा सर्किट बना होता है, यूपीएस में भी सर्किट बना होता है, यानी कि ऑटो सप्लाई में ऐसा सर्किट ज़रूर बना हुआ होता है। एक ये देखें रेक्टिफायर, ये पीछे 267, इसके आगे आ गए तो यहाँ पे 280। ये इसको बूस्ट क्या कर रही है, ये वाला पीएफ मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला पीएफ इसको बूस्ट कर रहा है, और ये जो है इसको ताकत देने के लिए ना बैक फायर करती है। ये सप्लाई जो है बैक फायर करती है और ये सप्लाई ऑन हो जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं कि ये जो है TL431, ये इस पेन पे कितने हैं, देखें 4.5 ठीक हैं, और इस पे 3.5, और ये TL431 की सेंटर वाली पिन तो हो गई ना ये ग्राउंड, और ये देखें 3.4, और इस पे 1.7। और ये जो है ये वाली रेजिस्टेंस जो है ये 51 ओम की है। ये जो है ये 2K की है, और ये जो है ये 3K की है, और ये जो है ये 51K की है। ये 51K की है, ये 51 ओम की है, और ये जो है 2K की है, और ये जो है ये 3K की है, और ये इस पे PF लगा हुआ है। तो बस इसमें इतना ही मसला है। और मैं ये रिसीवर में जो है ना अभी लगा कर देखते हैं कि हमारा रिसीवर जो है वो ऑन होता है या इसमें कोई और भी फड्डा है। नहीं तो माशाल्लाह देखें रिसीवर हमारा ऑन हो गया। इस सप्लाई में जो मसला था वो था। तो मैं आपको जो है दूसरे वोल्ट भी चेक करके दिखाता हूँ। इसको निकालते हैं और सप्लाई को लगा कर जो है ना, तो मैं आपको इसके वोल्टेज की कुछ डिटेल भी देता हूँ कि वोल्टेज कहाँ पे कितना आना चाहिए, और आपको भी नॉलेज हो जाएगी कि ये जो है ये कैसे सर्किट काम करता है। तो अभी जो है रिसीवर को ऑन ही कर लेते हैं और देखते हैं कि इसी तरीके से भी ऑन हो रहा है या नहीं। तो माशाल्लाह रिसीवर सप्लाई ख़राब थी तो रिसीवर तो ऑन हो गया। और मैं आपको जो है ना यहाँ से अच्छे तरीके से जो है ना वोल्टेज डिटेल देता हूँ। और इसको एक पिन को जो है ना यहाँ पे ग्राउंड करते हैं, यहाँ तो उसकी दूरी हो जाएगी, मगर इसको जो है यहाँ पे, और ये देखें यहाँ पे इसको 3.3 मिल रहे होते हैं, देखें ठीक है 3.1 ठीक है, कोई मसला नहीं। और ये इसका रजिस्टर है, ठीक है, तो ये कुछ वोल्ट कम कर रहा है। तो मैं अभी जो है आपको अच्छे तरीके से जो है चीज़ें दिखाता हूँ। तो थोड़ा सा मैं इसको जो है ना ब्रश लगा लूँ, क्योंकि इसमें डस्ट पड़ी है तो मज़ा मुझे भी नहीं आ रहा, और अब नज़र आपको भी अच्छे तरीके से नहीं आ रही होगी। तो अभी जो डस्ट इसकी निकल गई। तो मैं अभी जो है आपको वोल्टेज चेक करके भी दिखाता हूँ।
तो ये पिन नंबर 1 3/3 और पिन नंबर 8 और 7 और 6। तो देखें ये 59-68 कर रहा है, तो ठीक है ये। और पिन नंबर जो है ना ये 5 ये 2.6 पे आ गई, और ये पिन नंबर 4 तो ग्राउंड हो गई, इसको तो छोड़ ही दें। और पिन नंबर 3 पे देखें 3/3, और पिन नंबर 2 पे जो है ना 2.6, और इस पे देखें 2.6, यानी कि 2 नंबर और 5 नंबर पिन पे सेम वोल्टेज आते हैं। देखें 2.6 और पिन नंबर 2 पे भी 2.6, तो इन दोनों पे ना बिल्कुल सेम वोल्टेज आ रहे हैं। अगर आपकी ऑडियो नहीं आ रही है, आप कोशिश कर रहे हैं और ये रजिस्टर ख़राब है इसकी, तो आप जो है वो ऑडियो नहीं आएगी। यहाँ पे वोल्टेज आएंगे तब ये ऑडियो आएगी। ये 3/3 का रेगुलेटर है, ये 1.8 का है। तो आपने कई बार जो है ना आप स्विचर पे अटक जाते हैं कि स्विचर काम नहीं कर रहा। तो ये जो पहले वाला है ना GX 6805 का, ये मैं आपको बता दूं, ये पहले वाला रही। अभी जो है थोड़ा सा जो है ना तो मैं अभी जो है ना आपको दिखाता हूँ। ये पिन नंबर 1, ये 2 और ये 3। पिन नंबर 2 और 4 पे सेम वोल्टेज होने चाहिए। देखें 2.7 2.7, ये ठीक है। और पिन नंबर 1 और 7 और 8 पे सेम होने चाहिए। देखें तो सिर्फ़ और सिर्फ पिन नंबर 3 पे जो है ना वो 3.2 या 3.3 भी आ सकते हैं। और 6 पे आप देख लें कि 70-72 हैं, तो कोई मसला नहीं है, ये ठीक है रिसीवर में। और अगर आपकी ऑडियो नहीं आ रही तो ये वाला रजिस्टर जो है ये वाला ख़राब हो सकता है। तो आपने इसको जो है ना ये जंप भी कर दें तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये फ्यूजिबल रजिस्टर नहीं होती है। और यहाँ पे जो है ना 2 PF लगी होती है यहाँ पे, तो यहाँ पे 3/3 आने चाहिए। अगर यहाँ पे नहीं है तो आपका रिसीवर ऑन नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। और अगर आपकी जो है क्वालिटी आ रही है, स्ट्रेंथ नहीं आ रही, तो ये रजिस्टर ख़राब हो सकती है, ये वाली। और आपका जो है ना रिसीवर कुछ चैनल लेता है और कुछ नहीं, यानी कि आपने अगर कोई सेटेलाइट लगाई है तो उससे एक चैनल उठाएगा, बाकी नहीं उठाएगा। तो ये भी मसला आता है इन रजिस्टरों में। ये ख़राब हो जाए ना तो ये जो है ऐसे ही हरकतें करता है कि एक कोई फ्रीक्वेंसी उठा ली एक चैनल की या 2 की या 4 की, बस एक ही फ्रीक्वेंसी उठाएगा। तो आपने इनको अच्छे तरीके से चेक करना है, और यहाँ तक जो है इनकी कंटिन्यूटी चेक करनी है, क्या है ये जो है यहाँ तक इसकी कंटिन्यूटी आ रही है या नहीं। और अगर आप सिग्नल AC भी चेंज कर दिया आपने, वो हो गया, सिग्नल AC भी आपने चेंज कर दिया, फिर भी वही है, सिग्नल नहीं उठा रहा, सिग्नल जो है आ नहीं रहा। तो आपने जो है ना इनकी कंटिन्यूटी चेक करनी है। मैं बंद करके आपको चेक कराता हूँ कि कंटिन्यूटी आपने कैसे चेक करनी है। और कंटिन्यूटी जो है ना इनकी सेम आनी चाहिए। ये मैंने ये न्यूट्रल पे लगा दिया, ठीक है। तो देखना देखें, ये 5 के इधर आया, दूसरा ये 5 के इधर आया, और ये तीसरा ये 5 के इधर आए, और ये चौथा डेटा। तो ये भी इनकी वैल्यू जो है ना सेम होनी चाहिए, चाहे 5 के हो चाहे 6 के हो ना, तो इनकी वैल्यू जो है सेम होनी चाहिए। और ये जो रजिस्टर है ना ये जो रजिस्टर है, आप देखें ये जो है 50 ओम की होते हैं। हाँ देखें ये 50 ओम की सारी, और यहाँ पे शायद ये भी 50 की, और ये जो है ये हाँ ये भी 50 की है, और ये जो है
1K की लग रही है, नहीं 1K की भी नहीं लग रही। तो ये कितने की, ये 5K की यहाँ पर दिखा रही है। हाँ ये ठीक है, ये 50K की, ये 5K की, ठीक है। तो ये है, और यहाँ पे जो है ना ये भी 10K की रजिस्ट्रेशन है, और ये भी जो है 10K की। तो मैं आपको बता रहा था कि ये जो है, हाँ ये देखें, ये जो है ना ये वाला रजिस्टर जो पहला इसका AM का ट्रांजिस्टर है ना GH405 में, AB कार्ड हो या कोई कार्ड भी हो, तो उसका जो पहला ट्रांजिस्टर है वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल के लिए है, यानी कि HV के लिए। बाकी के जो दो हैं वो आपकी डिज़ेक के लिए हैं, उनकी दो रजिस्टर हैं, एक ये और ये। और मैं आपको इसको वैल्यू भी चेक करके दिखाता हूँ। ये 8K की बन रही हैं, तो इनकी जो है ना ये दो और ये आखिरी, तो ये जो है ये आपके डिज़ेक के लिए है। आपने चेक क्या करना है कि ये रजिस्टर पहले वाली, ये पहले वाली रजिस्टर, ये यहाँ साइड वाली, तो ये जो है ये आपकी HV के लिए है। और ये दूसरी जो है, दूसरी ऊपर वाली, तो वो जो है वो आपकी डिज़ेक के लिए है। और ये भी कभी कभार जो है ना ये रजिस्टर डी वैल्यू हो जाती हैं या हाई वैल्यू हो जाती हैं, तो काम नहीं करता, HV भी काम नहीं करता और डिज़ेक भी काम नहीं करता। तो आपने इनको चेंज करके ज़रूर देख लेना है। बाकी अगर कोई आपका क्वेश्चन हो तो मेरे से पूछ सकते हैं। आप मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करता रहूँगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए, और अपनी अच्छी नॉलेज के लिए मेरे चैनल का विज़िट ज़रूर कीजिए। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।